अस्सलामुअलैकुम जी नाज़रीन, आज हम इसुज़ू 4HL1 का इंजन ऑयल चेंज करेंगे। तो इसके लिए हमें सबसे पहले इसके नीचे से आप लोग ये बोल्ट लूज़ करना पड़ेगा और ये बाकीटा नीचे इसमें ऑयल डाल देंगे ना। ये इंजन ऑयल निकालना, ये तो बिल्कुल ही ख़त्म हो गया। अब हम इसमें 8 लीटर इंजन ऑयल डालेंगे।